मेंटेनेंस वारंटी देते हैं। हमने ब्रेक से भी खोला है, ब्रेक से के बारे में ब्रेक गर्म रोड खोला है, छोटा में एकदम गैस देखिए झटके मारती है, चाय भी टूट जाती है। ब्रेक से देंगे आपको देव टर्म रोड जैसे टूटा हुआ तभी ये ऐसे होती है। ये चेक करो, सारे नट हमने खोल दिया है। देखो फिल्टर कैसे बैठता है, देखिए तेल आ जाता है, देखो क्यों आता है, थोड़ा गिर जाता है तब तेल चोने लगता है। फिल्टर चेक करो।